क्या तुमने कभी सोचा हमें हिचकी क्यों आती है? मतलब हमें तो बचपन से ये बताया गया है कि जब कोई हमें याद करता है तो हिचकी आती है, पर असली कारण क्या है मैं बताता हूँ। देखो, हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नाम की मसल होती है। अब ये डायफ्राम ऊपर नीचे होता है जब हम सांस लेते हैं, ताकि लंग्स को जगह मिल सके अपने अंदर हवा भरने के लिए। पर होता क्या है, जब हम जल्दी जल्दी खाना ठूसते हैं या इतना खाना ठूस लेते हैं कि पेट में जगह ही नहीं बचती, तब हमारा पेट फूल जाता है और इसके फूलने की वजह से डायफ्राम को जगह नहीं मिल पाती ऊपर नीचे होने की। तो डायफ्राम अजीब तरीके से काम करने लगता है, जिससे लंग्स भी अच्छे तरीके से काम नहीं कर पाते, और इसकी वजह से गले में मौजूद एक मसल जो सांस लेते और छोड़ते वक्त खुलती और बंद होती है, उसके भी दौरे पड़ने लग जाते हैं, और इसी की वजह से हमें हिचकी आती है।